फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। स्वागत है आप सबका शाइरू किचन में। आज हम बनाएंगे मटन कीमा। तो गाइस बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने ले ली कढ़ाई। अब इसमें डालेंगे हम देसी घी। इसमें डालेंगे हम गरम मसाले। और डालेंगे प्याज और हरी मिर्च। इसको डालकर फ्राई कर लेंगे सॉफ्ट। देखिए हमारी सॉफ्ट हो गई है प्याज। अब हम इसको निकाल लेते हैं। तो गाइस देखिए हमने सब निकाल लिया है। हम इसमें एक चम्मच और डालेंगे। अब इसमें डालेंगे हम कीमा। अब इसमें डालेंगे तेजपात और डालेंगे नमक। अब इसको अच्छे से चलाएंगे। इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो गाइस अब इसमें हम डालेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट 2 चम्मच। अच्छे से भून लेंगे। तो गाइस इसमें हम 1 कप पानी डालेंगे गलाने के लिए। अब इसको अच्छे से मिक्स करके ढक देंगे। देखिए मटन लगाए तो चलाते हैं। अच्छे से चलाएंगे। इसको फिर से ढक देंगे, पकने देंगे। तो गाइस फिर से देखते हैं। ये देखिए गाइस हमारा कीमा गलने वाला है। तो हम इसको अच्छे से भूनेंगे। तो गाइस इसमें हम डालेंगे गरम मसाला। हमने लिया था ये गोल्डी का। अच्छे से मिक्स करेंगे, इसको भूनेंगे। तो गाइस देखिए ये हमारा अच्छे से भून चुका है। अब इसमें डालेंगे प्याज जो हमने फ्राई करके पहले रखी थी। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे।
काफ़ी अच्छे से प्याज भी हो गई है। अब इसमें हम डालेंगे हरा धनिया। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो गाइस देखिए हमारा कीमा रेडी है, सर्व कर दीजिए। तो गाइस हमारे चैनल को लाइक करें।